ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, ये आज मेरे पास एक डोनस का फ़ोन आया है। इसका फॉल्ट है ये है कि एक तो फ़ैन नहीं चल रहा, दूसरा इसकी लाइट भी नहीं चल रही, और तीसरा जो है ना वो ये गर्म भी नहीं कर रहा, हीटर भी नहीं हो रहा। तो इसको आज हम लोग रिपेयरिंग करेंगे, बताएंगे कैसे होता है। ठीक है, चलें स्टार्ट करते हैं। जी, ये मैंने इसको ऑन किया, स्टार्ट का बटन दबाया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी लाइट नहीं चल रही, फ़ैन नहीं चल रहा। ठीक है, और इसकी आगे सप्लाई भी नहीं जा रही यहाँ तक। ठीक है, ज़्यादा मसला होता है इसका, फ्यूज़ वगैरह हो गया, रिले होगी किट की। तो चेक करते हैं इसको। इसका ये भी बटन भी ख़राब है, जल्दी क्लोज़ नहीं होता। एसी वोल्टेज इसको जाते हैं ओवन को। और जब भी चेक करें सीरीज में चेक करें। जी, यहाँ पे वोल्टेज शो करा रहा है। मैं इसको दोबारा फिर स्टार्ट कर देता हूँ। यहाँ पे इसको देने चाहिए, यहाँ पे नहीं दे रहा ये। इसका मतलब ये वाली जो वायर है ये सब कनेक्टेड होती है यहाँ तक। ये देखें ज़रा, यहाँ तक ये वायर है, ये नीचे मोटर को भी जा रही है, बल्ब को भी जा रही है, और फ़ैन को भी जा रही है। ठीक है, इसी वायर को हम लेके चलते हैं। ये डोनस का माइक्रोवेव ओवन, मॉडल नंबर है DW-631। इसको हम लोग आज रिपेयरिंग करेंगे। सबसे पहले हम लोग पीसीबी ओपन करेंगे। ओपन करने का तरीका वही है, 2 पेज है और लॉक बने हुए हैं। इसको हम लोग कोशिश करते हैं बाहर ही निकाल देते हैं। इसको आप निकालने के टाइम पे थोड़ा एहतियात करें, इसके अंदर लॉक भी होते हैं। वो लॉक से चिप उतारोगे तो फिर ये ओपन होगी।
ओके, मैंने इसको साइड पे कर दिया। और ये जो है, हाँ ये देखें यहाँ पे प्रिंटिंग भी हुआ है। AC इनपुट ये आउट है, जो फ़ैन के लिए ये पिन इस्तेमाल होती है। इसको हम लेते हैं, ये यहाँ पे आगे ये रिले बार, इसकी जो है ना रिले, ये हम लोग चेक करेंगे। ड्राइवर पे कर लें, क्योंकि ये ज़्यादा इतनी हैवी नहीं होती। यहाँ पे ये नहीं चल रही। ये होम पे भी नहीं बता रही, मैं गाँव में भी नहीं बता रही। चलो देखते हैं। इसको दोबारा हम लोग चेक कर लेते हैं। इसके 2 पॉइंट जो हैं ओपन होना है, और ये क्वेल पे होते हैं। ये ऑन पे इनको ये डालो तो ये नहीं हुआ। ये 250, ये 220 की ले है ये 5 एम्पेयर की। देखता हूँ ये दोनों सेम है। सेम इसी तरह हम लोग चेक कर लेते हैं इसको लेकर। ये देखिए यहाँ पे ये चल रही है, यहाँ पे ये नहीं चल रही, मतलब ये हमारी डेड है। चलें इसको हम फिक्स करके देख लेते हैं क्या बन रहा है। ये भी मैंने पुराने किसी मैक्रोवेव से निकाली हुई है।
फिक्स करते हैं। फिक्स करने से पहले ये भी एक प्रेसिंग वाला जो था ये भी काम नहीं कर रहा था। अमूमन क्या होता है, इसके अंदर कुछ ऑयल वगैरह आ जाता है, उसकी वजह से ये जाम हो जाता है। इसके 2 लॉक हैं, ये देखो। इसको हम अच्छे से साफ करेंगे। थोड़ा सा स्प्रिंग को भी टाइट कर दें। इसको थोड़ा एहतियात से लगाएं और पूरी प्रेस करें और ऊपर से जैक प्रेस कर दें।
वैसे में हम लोग मैनुअली इसको चेक कर लेते हैं, बाद में हम लोग फिर कर देंगे, क्योंकि अगर ऐसे करते रहें तो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। चलें, इसको पावर ऑन किए, स्टार्ट का बटन दबाया, ये देखें ये मैंने सीरीज़ पे चेक किया था इसलिए ये ऑन होकर ऑफ हो गया। दोबारा चेक करें जी, ये देखें दोस्तों, ये हमारा फ़ैन का मसला भी हल हो गया और लाइट भी जल गई और अंदर वाली मोटर भी चल गई। ठीक है, और ये अभी फॉल्ट जो अभी आ रहा है वो हमारा आ रहा है दूसरे नंबर पे, ये हीट नहीं कर रहा है, ये एम्पेयर कम ले रहा है। तो हमारा ट्रांसफार्मर तो चल रहा है, ये मुझे भी पता चल रहा है, मगर फिर भी आप लोग कैसा करें, अगर ऐसा हो तो ये 3 चीज़ों में फॉल्ट होता है। एक आपका ये ट्रांसफार्मर हो गया, मैग्नेट्रॉन हो गई, फ्यूज़ है, कैपेसिटर, डायोड है। ठीक है, ये 3 चीज़ें हैं। यहाँ पे हमारी 220 आती है, जब भी आप पावर सप्लाई देंगे इन 2 वारों में 220 आती है। यहाँ से 220 होकर ये कैपेसिटर में जाती है, ये फ्यूज़ में आती है, एक पॉइंट फ्यूज़ में, और कैपेसिटर के थ्रू ये ग्राउंड लेता है, इसको चेक करने का तरीका क्या है, बीप पे करें। ठीक है, और सबसे पहले ये आप फ्यूज़ चेक करें सर। जी, ये आपका फ्यूज़ नहीं चल रहा है, ये भी शॉर्ट है। और दूसरा चेक करने का तरीका ये है कि अब ये कैपेसिटर को एक बार इस साइड पे लगाएं, एक इधर लगाएं, ये शॉर्ट नहीं होना चाहिए। अगर ये शॉर्ट होगा तो ये ख़राब है। ये भी आपका ठीक है। दूसरे नंबर पे आपका ये डायोड आ गया, डायोड है, ये भी ठीक है। ये दोनों तरफ चेक किया, ये ठीक है। और जब भी आप काम करें, अगर नए हैं तो ये वायरों का लाजमी ख्याल करें, क्योंकि ये इधर उधर होगी, ये नीचे लगा देंगे, ये ऊपर लगा देंगे, ये फ्यूज़ बार बार उड़ाएगा। ये इसका, चलें देखते हैं। जी, ये ख़राब है। अभी फौरी तौर पे तो मेरे पास नहीं है, तो हम लोग क्या करते हैं, एक वायर का टुकड़ा लेते हैं, छोटा सा, बिल्कुल बारीक सा, ये पाकिस्तानी अंदाज से हम लोग इसको फिक्स कर देते हैं। चलो, ये मेरा हो गया, और उसके बाद मैं इसको चेक कर लेता हूँ। ठीक है, ठीक हो गया। उसके बाद मैं फिर इसको पावर देता हूँ, स्टार्ट करता हूँ,
ठीक है, ये मेरा काम कर रहा है, फिर ये भी चेंज ले रहा है। अगर आपने मैनुअली चेक करना हो ये ट्रांसफार्मर को, तो आप कोई भी स्क्रू लें लंबा वाला, और पीछे से ये देखेंगे आप, इसको टच करेंगे तो ये मैग्नेट करेगा। ठीक है, जी दोस्तों, ये उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और लाइक और शेयर करना ना भूलिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।